दड़ कुत्तों के खानदान से ताल्लुक रखने वाला एक दरमियानी जिसामत का जानवर है जिसके भूकने की आवाज पाकिस्तान के अक्सर इलाकों में रात को सुनी जा सकती है दुनिया भर में गिदड़ों की तीन अनवा पाई जाती हैं, जिनमें से एक नो पाकिस्तान में मिलती है जिसे गोल्डन जैकल या सुनहरी गिद्दड़ कहा जाता है दोस्तों सुनहरी गिद्दड़ का ताल्लुक कुत्तों की फैमिली कैनिडाई से है और इसका साइंसी नाम कैनस गोल्डन जैकल है कुत्तों के खानदान गिदड़ के अलावा कुत्ते भेड़िए और लुमड़िया वगैरह शामिल हैं। दोस्तों गिद्दड़ को हमारे यहाँ बुजदिली की समझा जाता है जो कि गलत है क्योंकि ये बाज औकात शेरों के मुंह से भी नवाला छीनने की कोशिश करते हैं गिद्दड़ गोशत खोर जानवर है लेकिन गोशत के अलावा दीगर चीजें भी खा लेते हैं गिद्दड़ ज्यादातर सुबह या शाम को सरगर्म होते हैं आमतौर पर ये परिंदों और छोटे ममालिया जानवरों का शिकार भी करते हैं सुनहरी गिद्दड़ की खाल का रंग मुख्त मुख्तलिफ मौसमों और मुख्तलिफ इलाकों में मुख्तलिफ हो सकता है लेकिन अमूमी तौर पर हल्का सुनहरी भूरा होता है जिसमें पीले रंग की आमजश होती है जिसम पर घने बाल होते हैं और ज्यादा लंबे नहीं होते पीठ का रंग काला या स्लेटी होता है दुम का सिरा भी काला होता है नर आम तौर पर मादा ऐसी थोड़े बड़े होते हैं गिद्दड़ और लूमड़ी में फर्क ये होता है की गिदड़ के दुम पर बाल लूमड़ी से कम होते हैं और गिदड़ जिसामत में लूमड़ी ऐसी बड़ा होता है पाकिस्तान में गिदड़ एक आम पाया जाने वाला जानवर है इसे पंजाबी में गिद्दड़ या कश्मीरी में शाल कहा जाता है ये मुख्तलिफ किस्म के माहौल में अपने आप को ढालने की सलाहियत रखता है ये शहरों के मजाफा देही इलाकों जंगलात घास के मैदानों सेहराई और नीम सहराई इलाकों में आम मिलता है पाकिस्तान में गिलगित बल्तिसान के कुछ शुमाली पहाड़ी सिलसिलों को छोड़ कर ये पूरे मुल्क में पाया जाता है पाकिस्तान के अलावा गिदड़ों की ये भारत जुनूबी एशिया के दिगर जनूब मशरकी एशिया मशरकी वस्ती और जनूब मशरकी यूरोप के में भी पाई जाती है पाकिस्तान में गिद्दड़ों पर, पर मिलता है जहाँ घने दर झाड़ियाँ और घास फूस हों ये इंसानी आबादी के करीब रहना पसंद करता है हालाँकि ये पाकिस्तान में एक आम पाया जाने वाला जानवर है लेकिन कुछ इलाकों में इसकी आबादी तेजी ऐसी कम हो रही है गिदड़ एक हम जानवर है जो गोश्त के अलावा फल और सब्जियाँ भी खा जाता है ये शिकारी जानवर है जो चूहों और छोटे परिंदों पर हाथ साफ करता है लेकिन ये मुर्दा खोर भी है और मरे हुए जानवरों की अलाइशों से भी अपनी भूख मिटा सकता है ये आमतौर पर शाम या रात को अकेले या जोड़े की शक्ल में खुराक की तलाश में निकलते हैं और दिन भर अपनी गार में आराम करते हैं जंगल में इसकी उम्र आठ से दस साल होती है दोस्तों सुनहरी गिद्दड़ जोड़े बनाकर रहते हैं और आमतौर पर इनके जोड़े के साथ हाल ही में पैदा हुए बच्चे भी मौजूद होते हैं इस तरह के फैमिली ग्रुप में चार से पाँच गिदड़ मौजूद होते हैं ये आमतौर पर खो या गार वगैरह में रहते हैं भेड़ियों की तरह गिदड़ भी रात भर भोंकते रहते हैं और इनके भोंकने की आवाज़ अक्सर रात में सुनी जा सकती है ये आवाजें अमूमन दिसंबर से अप्रैल में सुनाई देती हैं जब इनकी ब्रीडिंग का मौसम होता है जिससे जाहिर होता है कि ये इनके होंकने का मकसद अपने इलाके की हदबंदी करना है जब एक गिद्दड़ भोंकता है तो आस पास इलाकों में मौजूद तमाम इसकी आवाजों में आवाजें मिलाना शुरू हो जाते हैं और ये ओंकने की तान रात भर सुनाई देती रहती है दोस्तों गिद्दड़ एक इंतहाई दम तक अपने साथी के साथ दगा नहीं करता इनका जोड़ा उम्र भर कायम रहता है मादा गिदड़ के अमल का दुरानिया पैंसठ दिन तक होता है जिसके बाद तीन से छह बच्चों की पैदाइश होती है बच्चे जब पैदा होते हैं तो इनकी आंखें बंद होती हैं। दोस्तों गिद्दड़ के हवाले से कुछ तोहमात भी मशहूर हैं, जिन का हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है मसलन कहा जाता है कि अगर मुर्गियां दरखत पर बैठी हों और नीचे से गिद्दड़ गुजर जाए तो वो खौफ के मारे दड़ाम से नीचे आ गिरती हैं। इसके अलावा ये भी कहा जाता है कि गिद्दड़ की जुबान अगर किसी घर में फेंक दी जाए तो वहाँ लड़ाई झगड़े शुरू हो जाते हैं जो की सरासर गलत है गिद्दड़ के हवाले से एक और चीज जो मशहूर है वो गिद्दड़ सिंगी है जिसके बारे में कहा जाता है की ये गिद्दड़ के सर पर मौजूद एक उबार होता है ये गिदड़ सिंगी अगर किसी के पास हो तो इसके तमाम काम आसानी से हो जाते हैं जबकि हकीकत यह है की गिद्दड़ सिंगी का दुनिया में कोई वजूद नहीं है ये सब लोगों के लूटने के टोटके और खराकात बातें हैं गिदड़ो के इंसानों पर हमले के वाकत भी रिपोर्ट हुए हैं लेकिन ये हमले आमतौर पर जानलेवा नहीं होते गिदड़ अगर काट ले तो फौरन वैक्सीन लगवा लेनी चाहिए क्योंकि कुत्ते की तरह इसके थूक में भी रेबीज वायरस हो सकता है इसके अलावा गिद्दड़ मुर्गियों बतखों और भेड़ बकरियों पर भी हमला होते हैं और अक्सर देही इलाकों में शदीद नुकसान का बास बनते हैं जिसकी वजह से लोग इनसे नाला रहते हैं और इन्हें जान से मरने की तदबीरें ढूंढते रहते हैं दोस्तों डॉन अखबार की एक रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान के जिला चकवाल में कुछ नौजवान लड़के कुत्तों की मदद से गिदड़ का शिकार करते हैं शिकारी कुत्ते गिदड़ को आना फाना मार देते हैं ये अमल न सिर्फ जंगली जानवरों के हवाले ऐसी गुना अमल है बल्कि इससे गिदड़ों में पाया जाने वाला वायरस पालतू कुत्तों में मुंतकिल हो जाता है और फिर वहाँ से वो इंसानों को भी लग सकता है चूँकि सुनहरी गिदड़ दुनिया के वसी इलाके में पाया जाता है इसलिए आई यू सी एन के मुताबिक इनकी आबादी अच्छी खासी है और इसको मधुमी का फिलहाल कोई खतरा नहीं है अलबत्त पाकिस्तान समेत दुनिया के कुछ इलाकों में इनके मस्कन खत्म होने की वजह ऐसी इनकी आबादी में कमी वाक हुई है दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो मजीद वीडियो देखने के लिए हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन के बटन पर प्रेस करें